हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम देखेंगे कि कफ सिरप कौन से बीमारी में कौन से कफ सिरप को यूज़ करना है। बिकॉज नॉर्मली हम लोग जाते हैं मेडिकल स्टोर से कफ होने पे और कफ सिरप परचेज़ करते हैं, बट मोस्ट ऑफ द टाइम हमें आराम नहीं लगता है। वो आराम नहीं लगने का रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि हम सही बीमारी के लिए सही कफ सिरप नहीं ले रहे हैं। इसके लिए हमें सही बीमारी के लिए सही कफ सिरप को लेना पड़ेगा। तो आज देखेंगे कि कौन सी बीमारी है और कौन सी बीमारी में कौन से टाइप का कफ सिरप लेना है। टिल देन मैं आशा करता हूँ आपको हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, आप हमारे वीडियो को एंड तक देख रहे हैं और आप हमारे साथ बने हैं। थैंक यू। तो आज देखेंगे एक्सप्लोरिंग द स्पेक्ट्रम ऑफ कफ टाइप, कॉजेज एंड सिम्टम्स। ठीक है, तो अब देखेंगे। सबसे पहले देखना ये ज़रूरी है कि कफ क्या है। ठीक है, कफ क्या होता है? नॉर्मली सबको पता है, खांसी आ रही है कफ है। बट कफ का डेफिनेशन है कि अ रिफ्लेक्स एक्शन टू क्लियर द एयरवे और म्यूकस इरिटेंट्स और फॉरेन पार्टिकल्स। यानी कि एक बॉडी की रिफ्लेक्स है। अगर बॉडी के अंदर कोई फॉरेन पार्टिकल है, इरिटेंट है या कुछ इन्फेक्शन है, तो ये एक रिफ्लेक्स एक्शन है बॉडी की। ठीक है, तो कफिंग क्या है? एक रिफ्लेक्स एक्शन है। ठीक है, अब इंपॉर्टेंस ऑफ अंडरस्टैंडिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ कफ क्या करेगा? हेल्प्स इन प्रॉपर डायग्नोसिस एंड टारगेट ट्रीटमेंट। यानी कि अगर आप कफ के सही कफ को पहचान रहे हैं तो आप उसको ट्रीट कर सकते हैं, और अगर आप कफ के टाइप को नहीं पहचान रहे तो आप कफ को ट्रीट नहीं कर पाएंगे ठीक से। अब देखेंगे टाइप्स ऑफ कफ। तो कफ में अगर सबसे पहले देखने जाएंगे तो दो टाइप होते हैं कफ के, यानी कि ड्राई कफ। ठीक है, तो ये जो ड्राई कफ होता है और दूसरा होता है वेट कफ, यानी कि सूखी खांसी और गीली खांसी। तो इसमें आप देख सकते हैं सूखी खांसी को हम बोलते हैं नॉन प्रोडक्टिव कफ और गीली खांसी को हम कहते हैं प्रोडक्टिव कफ। यानी कि नॉन प्रोडक्टिव यानी कि कोई प्रोडक्ट बाहर नहीं आएगा, सिंपल मीनिंग। और प्रोडक्टिव कफ यानी कि उसमें से कुछ प्रोडक्ट या म्यूकस या बलगम बाहर आ रहा है, तो उसको बोलते हैं प्रोडक्टिव कफ या वेट कफ और ड्राई कफ। मेनली खांसी के दो ही प्रकार होते हैं। इसमें आप देख सकते हैं कॉजेस, यानी कि ड्राई कफ का कॉज क्या है? एलर्जी, पोल्यूशन, धूल और प्रदूषण। ठीक है, दूसरा आप देख सकते हैं ड्राइनेस इन ट्रकिया, श्वास कनाल में सूखापन होना, ये ड्राई है। थ्रोट इरिटेशन, गले में खरखराश होना। दूसरा बैक्टीरियल इन्फेक्शन, यानी कि बैक्टीरिया का किसी प्रकार का संक्रमण हो जाना गले में। और वायरल इन्फेक्शन, यानी कि किसी प्रकार का वायरल संक्रमण हो जाना। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि ये कॉजेस हैं ड्राई कफ के: एलर्जी, पोल्यूशन, ड्राइनेस इन ट्रकिया, थ्रोट इरिटेशन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन। अब हम देखेंगे कि वेट कफ के क्या कारण है, यानी कि सर्दी, फ्लू, वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, सीओपीडी, श्वास संबंधित निश्चित बीमारियां और अस्थमा। यानी कि ये जो है ये लंग से रिलेटेड है। अब यहां आप देख सकते हैं कि इसमें आपने जितनी भी बीमारियां देखी ये आपके फेफड़ों से रिलेटेड थी। ठीक है, तो ये जो फेफड़ों से रिलेटेड थी, लंग्स, इसमें आता है वेट कफ में। ठीक है, और जो थ्रोट से रिलेटेड है यानी कि गले से रिलेटेड है, उसमें आ जाता है ड्राई कफ। ठीक है, मैं आशा करता हूँ आज का ये वीडियो जो था अपने लिए वो काफ़ी यूज़फुल रहा होगा कि हमें कफ कौन से टाइप के हैं और उसके बाद उस हिसाब से हमें कौन से कंटेंट वाला सिरप लेना है। ठीक है, तो फिर मैं आशा करता हूँ आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे कि कफ सिरप के बारे में आपको और कौन सी जानकारी चाहिए, तो मैं वो जानकारी के लिए एक नया वीडियो बनाऊंगा। टिल देन के लिए आप हमारे वीडियोस को लाइक करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए और हमारे साथ बने रहिए। स्टे सेफ। थैंक यू।